यो इस वक्त आपका एक और नई वीडियो में, और आज हम लोग खेलने वाले हैं। मेरा कोमो काला हो गया, वो लोग हमने कुछ कर दिए तो उसको छोड़ो। हाँ कहीं आज हम लोग खेलने जा रहे हैं रोब्लॉक्स, बस रोब्लॉक्स खेलने जा रहे स्लाइम सीट। तो भाई बहुत मजा आने वाला है यहाँ पे। तो चलो गए, जब टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं वीडियो। अगर स्टार्ट हो गया वीडियो में है। ठीक है, डिफीट करता हूँ। रिस्पॉन्ड ट्वाइस। अच्छा चल, आजा निकल। कहाँ गए, कहाँ कहाँ निकल ले। वेट, वह आपको ना बताओ तो बताते तो रोब्लॉक्स प्लस है, तो यहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो रही है। यहाँ पे अकेला खेलना होगा, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ क्रिएट, इंक्लूडेड विद प्लस 120 पर मंथ फ्री में आ रहा है। क्रिएट करूंगा, लेट्स गो। हाँ मतलब मैं दूसरे अकाउंट में 1E+21 पर है, वो बस वैसे नहीं बताए। ओके आ तो गए, चल दिक्कत। बहुत यहाँ से चल, थोड़ा सा लैग कर रहा है भाई। कुछ नहीं कर रहा हूँ, बस लाइन के पास जा रहा हूँ। चल चल, लहर क्या हुआ उसके। चल बोला, अभी चार को कुछ हो गया है तो मर रहा है। अच्छा निकल यहाँ से वाला। कर क्या सकता हूँ मैं, इंस्टॉलेशन बना सकता हूँ। बट जेम कैसे कमाऊं, जेम पे खरीद 200 के 720 लोग दूसरे अकाउंट में खरीदेंगे।
it, but let's go get it away. Let's get yellow. Basket. That's twinkle. Pick up. Basket twinkle. निकल ऐसे में धुआं कैसे करते हैं यहाँ से मस्त खेल करेंगे मस्त इमेज तो मस्त बनाएंगे क्या सही में अगर ढंग का नहीं हुआ तो दूसरे में जाऊँ दूसरा ढंग का नहीं हुआ वापस तो वांड मेरी ठीक आजा को मार के रिचुअल करूँगा निकल किया था नहीं देखो कैसे मैंने ऐसे किया था देखो कैसे इसको निकल मुझे गाइस बहुत प्रैक्टिस है वापस चट ये आप लोग वापस चट ये बस की अच्छा सब आ जाओ रिचुअल निकल पीट डालूंगा निकल पीट डालूंगा हाँ चलते चलते डेट घुमा के मारा है ओ गॉड निकल क्या मेरे पर निकाल दिया निकल यहाँ से अब नहीं सुन रहा ऐसी की तैसी तो सीधा चलते जाओ इजी हो गया आ जाओ भाग द मेन बॉस है क्या ये देखना पड़ेगा यू डैश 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 क्या कर रहा है और इसकी oh my god spin कर मारा है लिटरली यार क्या करूँगा मिनट्स का हो गया टाइम go to lobby
कुछ खास नहीं तो ठीक है, पर पावर से लॉक नहीं कर पाऊंगा ना। दो मिनट रुको। ओपन कर सकता हूँ क्या? काय पट्टेली धमका नहीं दिया मैं। वापस जाऊंगा। अमाउंट ओपन 2 कर ले। अच्छा दोनों आया, मजा आया। इन्वेंटरी बटन एक्यूब कर दिया। पे ये प्री एक्यूब कर लो। एक्यूब क्यों हो? क्यों? लीव करना पड़ेगा। मजा नहीं आ रही इसमें। किसी एबिलिटी वाली ना नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा जब तक लगेगा। रहना क्या? बाय।